दोस्तों, इस दुनिया में हम इंसानों ने बहुत कुछ आविष्कार कर लिया है और मौजूदा वक्त में हमें लगता है कि हम अपनी पिछली सभ्यताओं से बहुत आगे निकल चुके हैं। लेकिन जब हम आसमान की तरफ देखते हैं तो हमारा ये भ्रम टूट जाता है। भले ही हम इंसानों ने कितनी भी तरक्की कर ली हो, लेकिन अभी भी यूनिवर्स की कई सारी ध्वनियाँ यानी साउंड से हम अनजान हैं। अगर आप सोचते हैं कि अंतरिक्ष में आवाज़ मौजूद नहीं होती, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। अंतरिक्ष में भी भिन्न भिन्न प्रकार की आवाज़ें हैं। ये आवाज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में होती हैं, जो यूँ तो हमारे लिए सुन पाना असंभव है, लेकिन आज विविध उपकरणों द्वारा अंतरिक्ष में मौजूद इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में कन्वर्ट करके इस आवाज़ को धरती तक पहुंचाया जा सकता है, ताकि हम उसे सुन सकें। याद रहे कि इन आवाज़ों को अलग अलग ग्रहों यानी प्लैनेट्स के चुंबकीय क्षेत्रों से लिया जाता है और इन्हें ध्वनि तरंगों में बदल दिया जाता है। तो आइए दोस्तों, आज हम सुनते हैं विभिन्न ग्रहों की आवाज़। और अगर हो सके तो आप हेडफोन्स को ज़रूर पहन लीजिए, ताकि आपको ये आवाज़ें ज़्यादा स्पष्ट रूप से सुनाई दे। बुध ग्रह की आवाज़। शुक्र ग्रह की आवाज़। मंगल ग्रह की आवाज़। पृथ्वी की आवाज़। गुरु ग्रह की आवाज़। शनि ग्रह की आवाज़। सूर्य की आवाज़। चंद्रमा की आवाज़। और ब्रह्मांड की आवाज़। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करें, और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।